हरीश जी आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। बहुत प्यार से लिखे हैं शायरी को। हरीश जी, तेरी खूबसूरती की क्या तारीफ करूं, कि तेरी खूबसूरती की क्या तारीफ करूं हरीश जी। पानी भी तुझे देखे तो प्यासा हो जाए, पानी भी तुझे देखे तो प्यासा हो जाए। हरीश जी, बहुत प्यार करते हैं हम आपसे। कभी कभी ऐसा लगता है कि तुम्हारे पास आके जोर से गले लगाकर बस लिपटी रहो। आई लव यू मेरी जान।